चाहे कितना भी ज़्यादा कोल्ड कफ सर्दी जुकाम की समस्या हो, बहुत ही ज़्यादा कफ फेफड़ों में गले में कफ जमा हुआ हो, कफ निकल नहीं रहा हो, तो उसके लिए एक रामबाण देसी उपचार बता रहा हूँ दोस्तों। सिर्फ 6 से 7 दिनों में आपका सारा कफ निकल जाएगा, सर्दी जुकाम खत्म हो जाएगा। लेकिन इसमें एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सावधानी बरतनी है आपको। अगर ये सावधानी ने आपने नहीं रखी तो ये चीज़ जहर बन जाती है। वो लास्ट में बताऊंगा क्या सावधानी है। 1 चम्मच अजवाइन, 1 चम्मच शुद्ध देसी गाय का घी और 3 से 4 चम्मच शहद लेके सुबह सुबह गर्म पानी के साथ लेना है दोस्तों। अब सावधानी ये है कि हमेशा शहद ज़्यादा लेना है घी से। 3 से 4 चम्मच शहद ले रहे हो तो 1 चम्मच ही घी लेना है। अगर समान मात्रा में ये दोनों लिया जाता है तो ये जहर बन जाता है, इसलिए हमेशा शहद ज़्यादा लीजिए घी के साथ कभी भी ले रहे हो।